हेलो दोस्तों, आज हम करेंगे Xiaomi के Redmi 5 की अनबॉक्सिंग और रिव्यू। ये फ़ोन 20 मार्च को लॉन्च हुआ है इंडिया में अमेजन और MI स्टोर पर। साथ में दोस्तों हम इसके ब्लैक और गोल्ड वेरिएंट दोनों का कंपेयर करेंगे। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, मैंने दोनों हैंडसेट मंगा रखे हैं, एक ब्लैक और एक गोल्ड। हम जानेंगे कि इन दोनों में कौन सा फ़ोन ज़्यादा लुकिंग वाइज बेस्ट है। इसके साथ साथ हम जानेंगे कि Xiaomi के अदर मोबाइल जैसे Redmi 4 हो गया या Redmi Y1 हो गया, उसके कंपेयर में इसका फिजिकली कंपेयर किया जाए तो ये कितना का डिफरेंस लगता है, कौन सा सेट ज़्यादा प्रीमियम लुकिंग है। स्पेसिफिकेशन तो आपके सामने वैसे ही मेंशन होते हैं। उससे पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिए, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा। दोस्तों, हमारे सामने है Redmi 5 का बॉक्स के बैक साइड में लिखे हैं इसके कुछ स्पेसिफिकेशन जो इस तरह से हैं। 5.7 इंच की 18:9 रेशियो वाली डिस्प्ले, फ्रंट LED फ्लैश, 12 मेगापिक्सल का रियर कैमरा, स्नैपड्रैगन 450 का प्रोसेसर और 3300 mAh की बैटरी। चलिए अब बिना किसी देरी के बॉक्स को करते हैं अनबॉक्स और जानते हैं बॉक्स में हमें क्या कुछ मिलता है। सबसे ऊपर मिलता है हमें एक TPU टाइप का कवर। ब्लैक वेरिएंट में हमें ब्लैक TPU कवर मिलता है और गोल्ड में मिलता है ट्रांसपेरेंट कवर। इसके अलावा बॉक्स में हमें मिलते हैं एक यूजर मैनुअल जो हमने कभी रीड नहीं किए होते हैं। इसके अलावा हमें मिलती है एक USB टू माइक्रो USB केबल जो डाटा सिंकिंग के साथ साथ चार्जिंग में भी काम आती है। इसके अलावा हमें मिलता है एक पावर अडेप्टर। जो पावर अडेप्टर है वो है 5 वोल्ट 2 एम्पियर का। मिनी फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट नहीं करता बट इसकी चार्जिंग फिर भी अच्छी होगी। एक मिलता है एक सिम इजेक्टर टूल। चलिए अब बात कर लेते हैं फ़ोन के फिजिकल ओवरव्यू की। तो फ़ोन के फ्रंट साइड में दिया गया है 5 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा इंक्लूडेड फ्लैश, साथ में दिया गया है स्पीकर और कुछ सेंसर्स। बैक साइड की बात करें तो यहाँ पर दिया गया है फ़ोन का 12 मेगापिक्सल का रियर कैमरा इंक्लूडेड फ्लैश, नीचे दिया हुआ है फिंगरप्रिंट स्कैनर, नीचे लिखा हुआ है डिजाइन बाय Xiaomi मेड इन इंडिया। अब बात करें नीचे की तरफ की तो यहाँ दिया गया है रिंगर, माइक और चार्जिंग स्लॉट। फ़ोन के ऊपर की तरफ दिया गया है 3.5mm का जैक, एक सेकेंडरी माइक और एक IR ब्लास्टर। इसके अलावा अगर राइट साइड की बात करें फ़ोन की तो यहाँ पे दिया गया है वॉल्यूम रॉकर के बटन और एक ऑन ऑफ का बटन। लेफ्ट साइड में दिया गया है एक सिम कार्ड स्लॉट और मेमोरी कार्ड स्लॉट जो कि है एक हाइब्रिड सिम स्लॉट। इसमें आप सिर्फ एक SD कार्ड और एक सिम यूज़ कर सकते हो या 2 सिम आप एक साथ यूज़ कर सकते हैं। अब बात करें इसके नेविगेशन कीज की, वो स्क्रीन के ऊपर ही दी गई हैं जो कि 18:9 रेशियो वाले मोबाइल में नॉर्मली यहीं दी होती हैं। अब एक बार फ़ोन का कंप्लीट लुक आप देख सकते हैं स्क्रीन पर। इसके बाद हम बात करते हैं फ़ोन के साउंड क्वालिटी की, इसके कैमरा क्वालिटी की, इसके फिंगरप्रिंट स्कैनर की। हमने फ़ोन को ऑन कर लिया है। इसमें हम जाते हैं फ़ोन की सेटिंग में जाएंगे हम अबाउट सेक्शन में। अबाउट सेक्शन के अंदर आप देख सकते हैं यहाँ पर एंड्रॉयड 7.1.2 जो कि है एंड्रॉयड नोगेट। MIUI 9.2.7 दिया गया है। प्रोसेसर ऑक्टा कोर, 3GB रैम, 32GB इंटरनल स्टोरेज की बात करें दोस्तों तो 32GB में से हमें मिलती है 24GB यूज के लिए। अब बात कर लेते हैं फ़ोन के अदर फीचर्स के बारे में। सबसे पहले चेक किया मैंने इसके फिंगरप्रिंट स्कैनर को, तो फिंगरप्रिंट स्कैनर बहुत ही फास्ट काम करता है दोस्तों। Xiaomi के आम मोबाइल की तरह मुझे इसका भी फिंगरप्रिंट स्कैनर काफ़ी अच्छा लगा। अब फ़ोन के अदर फीचर्स की बात करें तो वो आता है फ़ोन का कैमरा। तो चलिए हम जल्दी से कैमरा को टेस्ट करते हैं। कैमरा के कुछ क्लिक्स मैं जो अंदर कर रहा हूँ ये है जो दोस्तों लो लाइट के अंदर है, एक इंडोर के अंदर किया गया है। यहाँ पे मेरे पास लाइट्स की थोड़ी सी प्रॉब्लम रहती है जैसे कि मेरी पुरानी वीडियोस में भी मैंने आपको बताया, लेकिन फिर भी ये काफ़ी अच्छी इन्फॉर्मेशन कैप्चर करता है। कुछ फ़ोटोज़ के सैंपल मैंने यहाँ पर पोस्ट किए हैं, आप उनको आप देख सकते हैं स्क्रीन पर। चलिए अब टेस्ट कर लेते हैं फ़ोन के रिंगर को। तो फ़ोन के रिंगर में आवाज़ कैसी आती है, हम जाएंगे सेटिंग में। यहाँ पर अगर कुछ रिंग्स को प्ले करते हैं ये थी दोस्तों इसके रिंगिंग की क्वालिटी। अब चेक कर लेते हैं इसके गोल्ड वेरिएंट को जो कि है आपके सामने स्क्रीन पर। साथ ही देखते हैं ये गोल्ड और ब्लैक में कौन सा वेरिएंट ज़्यादा बेस्ट लगता है।
इसके अलावा दोस्तों मैंने Xiaomi के अदर मोबाइल Redmi 4 या Y1 से इसका कंपेयर करा तो ये फ़ोन काफ़ी स्लिम है। जैसा आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, Redmi 4 को मैंने इसके साथ रखा है। हाइट के अकॉर्डिंग तो Redmi 5 ज़्यादा बड़ा लग रहा है, स्लिम के अकॉर्डिंग भी Redmi 5 ज़्यादा बेस्ट लग रहा है। Redmi Note 5 के कंपेयर में भी Redmi 5 अकॉर्डिंग टू लुक काफ़ी सुंदर लगता है। तो दोस्तों ये थी आज की इन्फॉर्मेशन। आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे लाइक या डिसलाइक करके ज़रूर बताइएगा। उम्मीद है दोस्तों आप अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर करेंगे और सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करना नहीं भूलेगा, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे अपडेट्स लाता रहता हूँ। थैंक यू सो मच, हैव ए गुड डे।